हेलो फ्रेंड, राम जन्मराज ब्लॉग में आप सभी का स्वागत है। तो देखिए, बहुत ही सुंदर सुंदर हाथी घोड़ा यहाँ पर बनाई गई है पहले ज़माना का। और हम लोग आ चुके हैं रोहतास किला। दोस्तों, मेरा सपना था कि हम लोग भी जाएं रोहतास किला। और दोस्तों, चारों तरफ मंजिला ही मंजिला है रोहतास किला का। देखिए दोस्तों, मेरे पीछे ये रोहतास किला है और यहाँ पर एक झंडा फहराया गया है। यहाँ पर प्रोग्राम था, तो चलिए हम लोग चलते हैं किले के अंदर में। देखिए, मेरा फ्रेंड बैग लेकर घूम रहा है इसमें। तो काफ़ी दोस्तों, बहुत ही सुंदर यहाँ पर किले का विचित्र स्थान है। और देखिए, मेरा फ्रेंड अभी गर्मी से लदबद हो गया। और ऊपर का भी दिखाते हैं, पहले ज़माना का बैकग्राउंड बहुत ही सुंदर है। लेकिन दोस्तों, अभी धड़ टूट रहा है। तो चलिए चलते हैं आगे। इधर भी देखिए, एक महल जैसा है। ए रंजन! तो दोस्तों, हम इसमें दिखा रहे हैं आप सभी को क्या चीज़ है। तो दोस्तों, बहुत ही ये पुराना हो चुका है महल। अंधेरा हो चुका है, इसमें कोई व्यवस्था होगा, इसी वजह से ये बहुत ही पुराना हो चुका है। दोस्तों, क्या बताएं, मेरा फ्रेंड यहाँ पर वीडियो बना रहा है। तो काफ़ी दोस्तों, बहुत ही पुराना हो चुका है ये किला। सरकार को हम यहीं आग्रह करेंगे, इसको ध्यान दें। और सारे आप सभी को दिखाते हैं। एक उधर भी है और एक उधर भी है और एक उधर भी है दोस्तों। चलिए हम लोग चलते हैं, दिखाते हैं एक एक से बारी बारी आप सभी को इसका बैकग्राउंड। यहाँ पर तो दोस्तों पूरा ढह गया है। गेट में पानी चू रहा है अभी। और इधर भी देखिए, यहाँ पर कोई राजा रानी का सेवक रहते होंगे। तो दोस्तों, बहुत ही पुराना हो चुका है ये मंदिर का। और ऊपर में भी देखिए, बहुत ही सुंदर सुंदर नक्काशियाँ की गई हैं। बहुत सारे आदमी आ चुके हैं यहाँ पर घूमने। ऊपर में चलते हैं दोस्तों, आप सभी को दिखाते हैं। चलिए अब चलते हैं। उधर एक भी है किला, एक और यहाँ पर है। और इधर का देखिए गेट का लुक। मेरा फ्रेंड वीडियो बना रहा है अभी फ़िलहाल। तो दोस्तों, बहुत ही काफ़ी पुराना हो चुका है ये किला। क्या बताएं इसको, उसमें चले क्या दोस्तों। यहाँ पर एक खिड़की है, खिड़की से चलते हैं हम लोग। देखिए, यहाँ पर गेट है। देखिए, यहाँ पर गेट से हम लोग चलेंगे। मेरा फ्रेंड चढ़ रहा है अभी। देखिए सीढ़ी कैसा है दोस्तों। बहुत ही विचित्र ये सीढ़ी का द्वार है दोस्तों। हम लोग नीचे से आ रहे हैं, अभी चढ़ रहे हैं ऊपर की तरफ। हे हीरो, यहाँ पर देखिए एक पुराना सा महल है। इसमें कोई व्यवस्था होगा, कोई रहता होगा। तो दोस्तों, चलते हैं अब इधर ऊपर की तरफ। और इधर भी देखिए एक छोटा सा रूम है और इधर से सीढ़ी गया है। अब दिखाते हैं आप सभी को चारों तरफ का नज़ारा। देखिए,
उधर भी किले हैं, वहीं से हम लोग आए हुए हैं। अभी तो और मंजिल ऊपर में है। तो काफ़ी दोस्तों हम लोग का मज़ा आ रहा है और कुछ डर भी लग रहा है। जीव धक धक कर रहा है कि ये ढह मत जाए ना तो हम लोग बर्बाद हो जाएंगे, मर जाएंगे काजी। और मेरा फ्रेंड इधर देखिए वीडियो बना रहे हैं रंजन। तो दोस्तों चलिए हम आप सभी को चल कर दिखाते हैं ऊपर से सारा किले का सीन। आप लोग बने रहिए हमारे चैनल में राम जन्मराज ब्लॉग में काजी। चलिए दिखाते हैं। अब इधर से नहीं उधर से आएंगे तब। और इधर देखिए एक छोटा सा व्यवस्था है दोस्तों, ये गोल बनाया गया है। कोई व्यवस्था होगा, चलेगा। तो दोस्तों चलते हैं हम सीढ़ी से, आप सभी को दिखाते हैं। इधर का लुक देखिए, यहाँ पर बहुत ही सुंदर चादर है और ये इस पर बैठते होंगे कोई राजा रानी। और इधर देखिए मेरा फ्रेंड चढ़ रहा है अभी सीढ़ी से, छत के ऊपर में आ चुके हैं दोस्तों। ऐसा ऐसा गोल गोल दो छत के ऊपर में भी बना हुआ है, देखिए। अब दोस्तों इधर से सारा मंजिला आप सभी को लुकेगा, दिखाते हैं। देखिए सारा किला का हिस्सा इधर से लुकेगा छत के ऊपर से। मेरा फ्रेंड वहाँ पर कुछ वीडियो वगैरह बना रहे हैं अपने मोबाइल में। और वहाँ पर देखिए भाई साहब कुल घूम रहे हैं, छत पे चढ़ चढ़ के मज़ा ले रहे हैं। और इधर भी देखिए काफ़ी दोस्तों बहुत ही मज़ा आ रहा है। हम लोग का सपना था कि रोहतास किला पर घूमें, इसीलिए आ चुके हैं। मीठे में देखिए दोस्तों यहीं बता रहे थे चक्री जैसा है। और दोस्तों डर भी लग रहा है चढ़ने में। वाह कूल कूल कूल। एक ही छत से दोस्तों सगरों घूम लेंगे।